हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू बीकन वर्क। आज के इस लेक्चर में हम पढ़ने जा रहे हैं ड्रग्स फॉर कफ एंड ब्रोंकियल अस्थमा। तो इसके अंदर हम कौन कौन से टॉपिक कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहला हम जो कवर करेंगे कफ में एंटीटसिव्स एंड एक्सपेक्टोरेंट्स एंड म्यूकोलाइटिक्स फॉर कफ। एंड फॉर अस्थमा, ब्रोंकियल अस्थमा, हम कवर करने जा रहे हैं ब्रोंकोडायलेटर्स, सेकेंड स्टेरॉइड्स, थर्ड मास्ट सेल stabilizers, fourth omalizumab, and fifth Gina गाइडलाइंस। ये सारे टॉपिक हम एक एक करके कवर करेंगे आधे घंटे के अंदर। ठीक है। तो सबसे पहले आ जाते हैं मैनेजिंग कफ। कफ कैसे मैनेज करेंगे? कफ को हम सिम्टमेटिकली मैनेज कर सकते हैं, मतलब इसके सिम्टम्स कंट्रोल करके हम इसको मैनेज कर सकते हैं। अप्रोच क्या होगा? टारगेटिंग आइदर द सेंट्रल कंट्रोल सेंटर दैट इज ब्रेन और द पेरिफेरल एनवायरनमेंट दैट इज कंट्रोलिंग द म्यूकस। नेक्स्ट मैनेजिंग एस्थमा। एस्थमा को हम कैसे टारगेट करेंगे? रिवर्सिंग हाइपर सेंसिटिविटी एंड ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन, ये हम आगे पढ़ने वाले। अप्रोच क्या रहेगा? एक कास्केड टारगेटिंग इंटरवेंशन रेंजिंग फ्रॉम इंटरमीडिएट ब्रोंकोडाइलेशन टू लॉन्ग टर्म इम्यून मॉड्यूलेशन। ओके। सबसे पहला जाता है मैनेजिंग कफ। तो कफ दो तरह का होता है। पहला होता है ड्राई कफ, दूसरा होता है प्रोडक्टिव कफ। सो ड्राई कफ होता क्या? ड्राई कफ मीन्स सूखी खांसी, सूखी जो खांसी होती है जिसमें इरिटेशन होता है। ओके। सो ड्राई कफ को ड्राई कफ हमारे कोई काम नहीं आ रहा। ठीक है। क्योंकि ये ड्राई है तो इसमें कोई म्यूकस बाहर नहीं आ रहा, जो हमारा म्यूकस जमा है लंग्स के अंदर वो बाहर नहीं आ पा रहा। तो ये हमारा कोई काम का नहीं है, तो इस सिम्टम को हम दवाई से बंद कर देंगे। ठीक है, इसलिए इसको ड्राई कफ कहते हैं। सो इसके अंदर 4 दवाइयां आती हैं: कोडीन, पोलकोडीन, डेक्स्ट्रोमिथोर्फैन एंड नॉस्कैपिन। सो नेक्स्ट आते हैं प्रोडक्टिव कफ में। प्रोडक्टिव कफ क्या है? जिस कफ के अंदर म्यूकस बाहर आ रहा है, ठीक है, उसको हम प्रोडक्टिव कफ कहेंगे। तो एड इन रिमूवल ऑफ सिक्रेशन एग्जिट म्यूकस आउट ऑफ द बॉडी, ये म्यूकस को बॉडी से बाहर निकालने में मदद करता है। म्यूकोकाइनेटिक्स, इस क्लास को हम कहते हैं म्यूकोकाइनेटिक्स। म्यूकोकाइनेटिक्स को हम दो तरह डिवाइड कर सकते हैं। एक है एक्सपेक्टोरेंट्स और दूसरा है म्यूकोलाइटिक्स। इनके नाम में ही इनका काम छुपा है। देखो मैकेनिज्म क्या है एक्सपेक्टोरेंट्स का? इंक्रीज सिक्रेशन डाइल्यूट्स म्यूकस टू एड एक्सपेक्टोरेशन। ये जो म्यूकस है उसको डाइल्यूट कर देता है, जो थिक म्यूकस है उसमें फ्लूइड मिला के उसको डाइल्यूट कर देता है ताकि वो इजीली बॉडी से बाहर आ पाए। तो इसमें जो दो स्पेसिफिक एजेंट है वो है गुआफेनेसिन एंड पोटेशियम आयोडाइड। और जो म्यूकोलाइटिक्स है, लाइटिक्स मीन्स तोड़ना, लाइटिक्स मीन्स तोड़ना, तो ये क्या करता है? म्यूकस को तोड़ देता है। लाइस म्यूकस फिजिकली ब्रेक मॉलिक्यूलर म्यूकस बॉन्ड्स। देख देख पा रहे हो आप यहाँ पे, ठीक म्यूकस चेन को लाइट म्यूकस फ्रेगमेंट में कन्वर्ट कर देता है ताकि वो इजीली बाहर आ पाए। ओके। तो इसमें स्पेसिफिक एजेंट्स क्या है? इसको ऐसे याद रखो, ए बी सी डी: एम्ब्रोक्सोल, ब्रोमोहेक्सिन, सिस्टीन एंड डॉर्नेस अल्फा। सो एसिटाइल सिस्टीन, इसको हम सिस्टीन से याद रख सकते हैं। ठीक है, एम्ब्रोक्सोल, ब्रोमिस ब्रोमहेक्सिन, एसिटाइल सिस्टीन एंड डॉर्नेस अल्फा। ओके।
सो नेक्स्ट आ जाते हैं हम ब्रोंकियल अस्थमा पे, ठीक है। सो ब्रोंकियल अस्थमा एक टाइप 1 हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन है which is IgE mediated. Okay, so it is a type 1 hypersensitivity reaction which is IgE mediated. Okay, so इसमें होता क्या है, सबसे पहले जो मास सेल है, एंटीजन एक्सपोजर, एंटीजन आपके बॉडी के अंदर आया, ठीक है, आने के बाद ये बाइंड टू आईजीई, ये आईजीई से बाइंड करता है। देखो ये आपका हो गया मास सेल, ठीक है। मास सेल में क्या लगे हैं, मास सेल में आपके लगे हैं आईजीई, तो ये आपका हो गया आईजीई और ये आपका हो गया मास सेल। अब कोई एंटीजन बाहर से आया, वो आके आईजीई के रिसेप्टर पे बाइंड करता है, इसके बाद ही मास सेल अपना रिएक्शन दिखाता है। तो सबसे पहले क्या होता है, एंटीजन एक्सपोजर होता है, बाइंड्स टू आईजीई, एंटीजन आईजीई से बाइंड करता है, उसके बाद आईजीई ट्रिगर्स द मास सेल, आईजीई मास सेल को ट्रिगर करता है। उसके बाद क्या होता है, मास सेल डिग्रैन्युलेट्स रिलीजिंग ल्यूकोट्राइन, मास सेल क्या रिलीज करता है, ल्यूकोट्राइन रिलीज करता है, ठीक है। और ल्यूकोट्राइन कॉजेस सीवियर ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन, तो ल्यूकोट्राइन्स हमारा ब्रोंकियल कॉन्स्ट्रिक्शन करते हैं। तो इसमें हम 4 तरह की मैकेनिज्म देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे ब्रोंको डायलेटर्स, सेकेंडली हम देखेंगे ड्रग्स एफेक्टिंग ल्यूकोट्राइन्स, इसके अंदर आपके आ जाएंगे स्टेरॉइड्स, लॉक्स इनहिबिटर एंड ल्यूकोट्राइन रिसेप्टर एंटागोनिस्ट। ओके, और थर्ड आपका आ जाएगा मास सेल स्टेबिलाईजर्स एंड फोर्थ आपका आ जाएगा एंटी आईजीई एंटीबॉडी, ठीक है। ये 4 तरह के मैकेनिज्म हम पढ़ने वाले हैं जिससे आप ब्रोंकियल अस्थमा को ठीक कर सकते हैं। सो सबसे पहले आ जाते हैं ब्रोंकियल अस्थमा पे, ब्रोंकोडायलेटिस पे, ठीक है। सो ब्रोंकोडायलेटिस हम कब देंगे, ये हम देंगे एक्यूट अटैक के केस में, ठीक है। एक्यूट अटैक्स कांट बी ट्रीटेड विदाउट दिस ब्रोंकोडायलेटर्स, ठीक है। तो ब्रोंकोडायलेटर्स में सबसे पहले आ जाता है सिंपैथोमाइमेटिक्स, मतलब ब्रोंकोडायलेटर्स क्या करते हैं, बीटा टू जो एगोनिस्ट है, मतलब बीटा बीटा टू रिसेप्टर को स्टिमुलेट करते हैं। तो होता क्या है, हमारा जो एएनएस सिस्टम होता है, एएनएस होता है, ठीक है। एएनएस 2 तरह के सिस्टम पे काम करता है, आपको पता है, एक है पैरासिम्पैथेटिक, दूसरा है सिंपैथेटिक। जो सिंपैथेटिक है ये क्या करता है, बीटा टू रिसेप्टर को स्टिमुलेट करता है, बीटा टू रिसेप्टर को स्टिमुलेट करता है, और ये क्या करता है, ब्रोंको डायलेशन करता है। तो अगर हम एक्यूट अटैक में बीटा टू रिसेप्टर को स्टिमुलेट कर दे सिंपैथेटिक सिस्टम के माध्यम से, तो ब्रोंको डायलेशन हो सकता है। और अगर हम पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम को एनएस के माध्यम से स्टिमुलेट कर दें, एम जो M3 रिसेप्टर होते हैं, ठीक है, ये क्या करते हैं, ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन करता है। तो हमको क्या करना है, बीटा टू रिसेप्टर को स्टिमुलेट करना है सिंपली। तो देख लेते हैं सिंपैथोमाइमेटिक्स ड्रग्स कौन से होते हैं जो बीटा टू रिसेप्टर पे काम करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे 4 ड्रग आपको याद रखना है, ठीक है। एल्ब्यूटेरॉल, जिसको हम साल्बुटामोल भी कहते हैं, ज्यादा साल्बुटामोल ही कहते हैं, तो साल्बुटामोल ही याद रखिए, इसको एल्ब्यूटेरॉल के नाम से भी आ सकता है, ठीक है। टर्बुटालिन और साल्मेट्रोल एंड फॉर्मेट्रोल, ये 4 दवाई आप याद रख सकते हैं। तो अब इस 4 दवाइयों के बारे में आपको कुछ चीजें हमेशा याद रखनी है, जैसे कि साल्बुटामोल एंड टार्बुटालिन दे आर फास्ट एक्टिंग। फास्ट एक्टिंग मीन्स आप इनको एक्यूट अटैक के केस में दे सकते हैं, यूज्ड इन एक्यूट अटैक, ठीक है। शॉर्ट एक्टिंग मीन्स
ये कम टाइम के लिए काम करते हैं बट अच्छा काम करते हैं, ठीक है। फास्ट काम करते हैं, कम टाइम के लिए काम करते हैं लेकिन फास्ट काम करते हैं। कौन से दवाई हो गए? साल्बुटामॉल एंड टॉर्बुटालिन। एंड नेक्स्ट आते हैं लॉन्ग एक्टिंग। लॉन्ग एक्टिंग मीन्स ये लंबे टाइम तक काम करते हैं, लॉन्ग टाइम तक काम करते हैं, बट इनका जो एक्शन है ये स्लो होता है, मतलब ये स्लोली काम करते हैं, ठीक है। सो ये हम प्रोफाइलेक्सिस में दे सकते हैं, एक्यूट अटैक में नहीं देंगे। कौन सा नहीं देंगे? साल्मेट्रॉल। लेकिन जो फॉर्मेटेरॉल है, फॉर्मेटेरॉल भी इसी ग्रुप, इसी कैटेगरी के अंदर आता है, लेकिन फॉर्मेटेरॉल में एक एक्सेप्शन है, इसको हम एक्यूट अटैक एंड प्रोफाइलेक्सिस दोनों केस में दे सकते हैं। सो फास्ट एक्टिंग यूज्ड फॉर बोथ एक्यूट अटैक एंड प्रोफाइलेक्सिस। तो ठीक है, तो फॉर्मेटेरॉल को हम एक्यूट अटैक प्लस प्रोफाइलेक्सिस दोनों के केस में दे सकते हैं। अब देख लेते हैं इनके कुछ साइड इफेक्ट्स। तो इनके साइड इफेक्ट्स को हम 4 T's के नाम से याद रखेंगे। 4 T's, ठीक है। 4 T's मतलब टी फॉर ट्रैकीकार्डिया, टी फॉर ट्रेमर्स, टी फॉर टॉलरेंस एंड टी फॉर टीओएफ चेंजेस। सो एट हाई डोज, अगर इनको हाई डोज में दिया जाए तो ये ट्रैकीकार्डिया कर सकते हैं, मतलब आपके जो हार्ट बीटिंग रेट है वो बढ़ जाएगा, ठीक है। ट्रेमर्स मतलब मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट इसका ट्रेमर्स है, ठीक है। टॉलरेंस मेनली विथ जो आप ये वाले दवाई ले रहे हैं, स्लो एक्टिंग प्रोफाइलेसिस के लिए जो दवाई दे रहे हैं लाइक साल्मेट्रॉल एंड फॉर्मेट्रॉल, ये देने से आपका जो टॉलरेंस है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, मतलब टाइम के साथ साथ आपको दवाई का जो डोज है उसको बढ़ाना पड़ता है। टी वेव चेंजेस देखा जाता है ड्यू टू हाइपो हाइपोकैलेमिया। तो हाइपोकैलेमिया क्या होता है? जो पोटेशियम होता है ये दो चीजों से डरता है, एक है इंसुलिन एंड एक है बीटा टू एगोनिस्ट। मतलब बीटा टू अगर स्टिमुलेट हो गया या अगर इंसुलिन दे दिया तो ये पोटेशियम डर के सेल के अंदर भाग जाता है, तो हाइपोकैलेमिया हो जाता है ब्लड में। सो दिस ड्रग ऑल्सो कॉजेज हाइपरग्लाइसेमिया। ये क्वेश्चन भी आता है, दे नेवर कॉजेज हाइपोग्लाइसेमिया, दे ऑलवेज कॉजेज हाइपरग्लाइसेमिया, ठीक है। नेक्स्ट हम आते हैं पैरासिम्पेथोलिटिक्स। मतलब जो पैरासिम्पेथेटिक सिस्टम पे काम करते हैं, मतलब M3 को ब्लॉक कर देंगे। तो आप दो तरीके से अप्रोच कर सकते हैं। आप बीटा जो 2 है उसको एगोनिस्ट कर दीजिए, मतलब उसको स्टिमुलेट कर दीजिए, तो आपका ब्रोंकोडायलेशन हो जाएगा। और इधर जो पैरासिम्पेथेटिक सिस्टम है वो M3 रिसेप्टर पे काम करते हैं, M3 को स्टिमुलेट करता है। M3 स्टिमुलेट होने पे जो ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन होता है, तो अगर M3 को हम ब्लॉक कर दे तो ब्रोंको डायलेशन हो जाएगा। तो इसी मैकेनिज्म के काम करता है पैरासिम्पेथोलिटिक्स ड्रग्स। सो इसमें आते हैं इप्राट्रोपियम एंड ट्रायोट्रोपियम, ये दोनों ही इनहेलेशनल रूट में देते हैं, ओके। सो ये हम मेनली यूज करते हैं सीओपीडी में, क्योंकि सीओपीडी में वेकल्स ओवर एक्टिविटी इज द मेन फैक्टर। ड्रग ऑफ चॉइस फॉर एक्यूट अटैक इन पेशेंट्स ऑन बीटा ब्लॉकर थेरापी। बीटा ब्लॉकर थेरापी में जो पेशेंट है उनमें अगर एक्यूट अटैक आ गया तो पैरासिम्पेथोलिटिक्स आर द ड्रग ऑफ चॉइस। So, ipratropium can cause paradoxical bronchoconstriction due to impurities, benzalkonium और EDTA। अगर जो इप्राटोपियम है इसमें अगर कोई इम्प्यूरिटीज लाइक बेंजलकोनियम और ईडीटी रह गया तो ये ब्रोंको ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन कर देंगे। पैराडॉक्सिकल कह रहे हैं इसको, इसलिए ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन करते हैं, करना ब्रोंको डायलेशन है, ठीक है, लेकिन ये कर देगा ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन ड्यू टू प्रेजेंस ऑफ इम्प्यूरिटीज। सो हाइपरटोनिक सेलाइन इन नेबुलाइजर, जो नेबुलाइजर हम लेते हैं इनहेलेशन में, अगर उस नेबुलाइजर में हाइपरटोनिक सेलाइन मिक्स कर दिया जाए तो भी ब्रोंकोडायलेशन हो सकता है। और प्री साइनेप्टिक मस्कार्निक ब्लॉकेज ट्रांजिएंटली इंक्रीजेस एसिटाइल कोलिन, ओके। सो नेक्स्ट आते हैं फॉस्फोडाइस्टरेस इनहिबिटर, ओके। सो फॉस्फोडाइस्टरेस इनहिबिटर में हम दो दवाई पढ़ेंगे, थियोफाइलिन एंड एमाइनोफाइलिन। ये ओरल आईवी नॉट इनहेलेशन। तो बाकी जो दवाई हमने पढ़े पहले दो वो इनहेलेशन में देते हैं, लेकिन ये जो है फॉस्फोडाइस्टरेस इनहिबिटर ये हम सिर्फ ओरल या आईवी में ही
दे सकते हैं, इनहेलेशन में नहीं देंगे। ये जीरो ऑर्डर काइनेटिक को फॉलो करता है। तो इसका मैकेनिज्म क्या है? इनहिबिट्स फॉस्फोडाइस्टरेज, इंक्रीजेस CAMP and causes bronchodilation. Okay. Also act as adenosine A1 receptor antagonist. So ड्रग इंटरेक्शन, इसमें ये ड्रग इंटरेक्शन का केस आपको याद रखना है। ये जो ड्रग है ये मेटाबोलाइज्ड बाय माइक्रोसोमल एंजाइम्स। मतलब अगर आप किसी को फॉस्फोडाइस्टरेज इनहिबिटर दे रहे हैं लाइक थियोफाइलिन एंड अमाइनोफाइलिन, तो आपका एक सर्टेन अमाउंट ऑफ डोज दे रहे हैं जिसका कुछ अमाउंट माइक्रोसोमल एंजाइम्स मेटाबोलाइज करके उसको निकाल दे रहे हैं, ठीक है। सो जो लोग स्मोकिंग करते हैं उनमें ये माइक्रोसोमल जो एंजाइम है ये इंड्यूस हो जाता है। सो उस उनके केस में रिक्वायर हायर डोज, मतलब माइक्रोसोमल एंजाइम ज्यादा काम करेंगे और ड्रग को कन्वर्ट कर देंगे, मेटाबोलाइज कर देंगे, तो वो ड्रग काम नहीं कर पाएंगे। उनके केस में हमको ज्यादा डोज उनको देना पड़ेगा पेशेंट को, ठीक है। तो स्मोकिंग के केस में ये एज ए इंड्यूसर काम करते हैं स्मोकिंग, सो रिक्वायर हायर डोज। सो इनिबिटर्स कौन कौन से हैं जो माइक्रोसोमल एंजाइम को इनिबिट करते हैं? लाइक सिप्रोफ्लॉक्सासिन, कैरिथ्रोमाइसिन, एरिथ्रोमाइसिन कॉजेस टॉक्सिसिटी, ठीक है। सो ये आपका हो गया फॉस्फोडाइस्टर्स इनिबिटर्स। तो नेक्स्ट हम जाते हैं एक चार्ट में जहां पे हम एक साथ सारे तीनों चीजें पढ़ लेंगे, ठीक है। तो ये चार्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है रिवीजन के लिए। तो बीटा टू एगोनिस्ट जो सिंपेथोमाइमेटिक है, ये स्टिमुलेट बीटा टू रिसेप्टर ब्रोंकोडाइलेशन करता है। एस्थमा का ड्रग ऑफ चॉइस है फॉर एक्यूट एंड प्रोफाइलेक्सिस बोथ। ट्रिमर्स, टैकीकार्डिया, hypokalemia, decreased potassium, hyperglycemia, these are the side effect of beta 2 agonist. नेक्स्ट आते हैं M3 ब्लॉकर्स। ब्लॉक M3 रिसेप्टर्स रिड्यूसेस वेगल टोन ब्रोंकोडाइलेशन, ठीक है। इंडिकेशन क्या है? ये सीओपीडी में ज्यादातर यूज करता है, एस्थमा में कम यूज होता है, ठीक है। और पैराडॉक्सिकल ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन, ये आपको याद रखना है, ड्यू टू इम्प्योरिटीज लाइक ईडीटीए एंड बेंजोल कोनियम। Phosphodiesterase inhibitors inhibit phosphodiesterase, increases CAMP, antagonize adenosine A1 bronchodilation. Severe refractory cases oral or IV only. So ये zero order kinetics follow करता है। Seizures, arrhythmia and GIT issue are their side effects. High prone to drug interaction, that is smoking. क्या करता है? माइक्रोसोमल एंजाइम को इंड्यूस कर देता है जिससे हमें जो स्मोकर्स हैं उनको हाई डोज में ये दवाई देना पड़ता है, नहीं तो वो काम नहीं करता। नेक्स्ट आते हैं ड्रग्स एफेक्टिंग ल्यूकोट्राइन्स। सो ल्यूकोट्राइन्स होता क्या है? तो पहले तो देख लीजिए, जो फॉस्फोलिपिड्स होते हैं, फॉस्फोलिपिड्स बाया फॉस्फोलिपिड्स A2 कन्वर्ट होते हैं एराकिडोनिक एसिड में। अब ये एराकिडोनिक एसिड दो चीज में कन्वर्ट होते हैं, एक होते हैं कॉक्स, एक होता है कॉक्स, एक होता है लॉक्स, ठीक है। तो ये लॉक्स जो है ल्यूकोट्राइन्स बनाता है C4D4 एंड E4। ये C4D4 E4 जाके ल्यूकोट्राइन रिसेप्टर से बाइंड करता है एंड ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन कर देता है, ठीक है। अब एक चीज आती है कि अगर हम यहाँ पे कॉक्स को इनिबिट कर दे, मतलब कॉक्स को इनिबिट कर देंगे तो प्रोस्टाग्लैंडिन नहीं बनेगा। तो प्रोस्टाग्लैंडिन नहीं बनेगा तो क्या होगा? पूरा का पूरा एराकिडोनिक एसिड क्या बन जाएगा? लॉक्स के थ्रू ल्यूकोट्राइन बन जाएगा। अब ल्यूकोट्राइन जाके ल्यूकोट्राइन रिसेप्टर से बाइंड कर जाएगा और ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन कर देगा। तो इन केस में हम एस्पिरिन जैसे दवाई नहीं दे सकते, ओके। नाउ तो इन केस में हम कौन कौन से दवाई यूज करेंगे? तो पहले हम फॉस्फोलिपिड्स को हम एराकिडोनिक एसिड में कन्वर्ट होने से ही रोक दे, तो उनके लिए हम यूज करेंगे स्टेरॉइड। स्टेरॉइड क्या करते हैं? फॉस्फोलिपिड को एराकिडोनिक एसिड में कन्वर्ट ही नहीं होने देते, तो ये पूरा जो प्रोसेस है ये होता ही नहीं है, ठीक है। तो नेक्स्ट आते हैं लॉक्स इनिबिटर। लॉक्स इनिबिटर क्या है? जाइल्यूटोन। लॉक्स को इनिबिट कर देगा तो ल्यूकोट्राइन बनेगा ही नहीं। और नेक्स्ट आते हैं जाफिलुकास्ट एंड मोन्टेलुकास, दे आर ल्यूकोट्राइन रिसेप्टर इनिबिटर्स। तो एक एक करके
हम इनके बारे में पढ़ेंगे। यहाँ पर एक नोट है, व्हाई यू कैन नॉट इनहिबिट कॉक्स। ठीक है, इनहिबिटिंग कॉक्स टर्न्स ऑल arachidonic acid down the LOX pathway, massively increasing leukotrienes and triggering an asthma attack, जो मैंने पहले ही बता दिया है। ठीक है, तो पहले आते हैं कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स यानी स्टेरॉइड्स। सो कॉर्टिकोस्टेरॉइड जो मेन मैकेनिज्म है, आर ड्रग ऑफ चॉइस फॉर प्रोफाइलेक्सिस एंड एड एक्यूट अटैक्स बाय रिस्टोरिंग बीटा 2 सेंसिटिविटी। तो हम जब बीटा 2 एगोनिस्ट देते हैं तो उसके साथ हम जो स्टेरॉइड ऐड कर देते हैं। क्यों ऐड करते हैं? क्योंकि स्टेरॉइड जो है बीटा 2 रिसेप्टर को एक्टिवेट कर देता है। इसके वजह से जब हम बीटा 2 एगोनिस्ट देते हैं तो वो बीटा 2 रिसेप्टर पे अच्छे से काम कर पाता है, मतलब वो ज्यादा रिस्पॉन्स शो करता है बीटा 2 रिसेप्टर। इसलिए हम जब भी बीटा टू एगोनिस्ट देंगे तब उसके साथ हम स्टेरॉइड भी देंगे ताकि बीटा 2 रिसेप्टर एक्टिवेट हो जाए और ये एक्यूट अटैक में ये जो ब्रोंकोडायलेटर्स हैं ये अच्छे से काम कर पाए, और प्रोफाइलेक्सिस में भी। ठीक है, ये अपने आप में एक ब्रोंकोडायलेटर नहीं है, ये सिर्फ बीटा 2 रिसेप्टर को एक्टिवेट करता है। अगर हम सिर्फ स्टेरॉइड दे देंगे तो ये काम नहीं करेगा, सिर्फ स्टेरॉइड जाके बीटा 2 रिसेप्टर को एक्टिवेट कर देगा लेकिन उसको एगोनिस्ट नहीं कर पाएगा, मतलब उसको स्टिमुलेट नहीं कर पाएगा। ठीक है, सो इसमें कौन कौन सी दवाएं हैं? बेक्लोमिथाजोन, ब्यूडिसोनाइड, फ्लूटिकाजोन एंड फ्लूनिसोनाइड, ट्रामसिनोलोन एंड मोमेंटासोन। तो ये हो गए हमारे इनहेलेशनल कॉर्टिकोस्टेरॉइड। सो इसमें एक एक्सेप्शन है, लाइक सिक्लेसोनाइड, इसको हम सॉफ्ट स्टेरॉइड भी कहते हैं। क्यों कहते हैं सॉफ्ट स्टेरॉइड? एक्टिवेटेड ओनली बाय एंजाइम इन द ब्रोंकस, कंप्लीटली अवॉइडिंग कैंडिडाइटिस। तो ये सिक्लोसोनाइड हम क्यों यूज करेंगे? देखिए, देखो, जब हम कोई भी इनहेलेशनल स्टेरॉइड यूज करते हैं तो उसका 95% जो हमारा बकल एपिथेलियम है या हमारा रेस्पिरेटरी ट्रैक है उसके अंदर ये 95% चिपक जाता है। ठीक है, और जो 5% जाके हमारा ब्रोंकस पे काम करता है। तो होता क्या है, ये हमारा जो माउथ है उसमें जो एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी है उसको डाउन कर देते हैं, मतलब उसको सप्रेस कर देता है। इसके वजह से जो फंगल इन्फेक्शंस है वो बहुत ज्यादा होने लगते हैं। तो हम पेशेंट को जब कोई भी इनिशियल स्टेरॉइड देंगे तो उनको हम क्या सजेस्ट करेंगे कि आप जब भी ये यूज करें उसके बाद गार्गलिंग कर ले, मतलब गार्गलिंग आफ्टर एवरी डोज प्रिवेंट इट। ठीक है, 95% stick to the epithelium of the respiratory pathway, causes immunosuppression resulting in oropharyngeal candidiasis, most common side effect इसका ये है। तो गार्गलिंग करना होगा हमको दवाई लेने के बाद। ठीक है, तो जो मुंह के अंदर जो स्टेरॉइड एपिथेलियम में लगा है वो बाहर निकल जाएगा। ठीक है, द 5% एक्चुअली रीचेज द ब्रोंकस फॉर थेराप्यूटिक इफेक्ट। तो जो ये सारे दवाई हैं ये 95% जो हमारा माउथ का रेस्पिरेटरी एपिथेलियम है उसके अंदर चिपक जाता है, और जो 5% है वो जाके ब्रोंकस में काम करता है। मतलब ये जो सिक्लेसोनाइड है ये चिपकता है ब्रोंकस में। ठीक है, ये ब्रोंकस में चिपकता, ऐसा नहीं है कि पूरा का पूरा चला जाएगा, चिपकेगा तो ऑब्वियसली, लेकिन ये इम्यून सिस्टम को सप्रेस नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? ये जो सिक्लेसोनाइड है ये एक्टिवेट होता है एक एंजाइम के द्वारा। ये एंजाइम हमारे सिर्फ ब्रोंकस में प्रेजेंट होता है जो कि इसको एक्टिवेट करता है, और बाकी जो दवाई हमारे रेस्पिरेटरी पाथवे में चिपक गया है वो चिपक तो जाएगा बट वो एक्टिव नहीं होगा, तो हमारा जो इम्यून सिस्टम है वो सप्रेस नहीं होगा, कैंडिडाइटिस जैसे फंगल इन्फेक्शंस नहीं होंगे। ओके, नेक्स्ट आते हैं हम मास्ट सेल स्टेबिलाईजर। मास्ट सेल में क्या आता है? सोडियम क्रोमोग्लाइकेट, निडोक्रोमिन एंड कीटोट्रोफिन, ये तीन होते हैं मास्ट सेल स्टेबिलाईजर। स्टॉप्स द ब्रेकडाउन ऑफ द मास्ट सेल, यूजलेस इफ मास्ट सेल्स आर ऑलरेडी ब्रोकन। तो देखो, अगर कोई पेशेंट आया है एक्यूट अटैक लेके ब्रोंकियल अस्थमा का, तो क्या आप उसको मास्ट सेल स्टेबिलाईजर दे सकते हैं? नहीं दे सकते। क्यों नहीं दे सकते? क्योंकि ये तभी काम करेगा जब मास्ट सेल्स सही तरह, मतलब मास्ट सेल्स ठीक ठाक हो।
ठीक है, तभी ये उस पर काम कर सकते हैं। अगर मास्ट सेल ऑलरेडी ब्रेक डाउन हो चुका है, मास्ट सेल का अगर एक्यूट अटैक आया है, इसका मतलब यही है मास्ट सेल ब्रेक डाउन हो चुका है। मास्ट सेल ब्रेक डाउन होने के बाद ही तो एक्यूट अटैक आएगा ना। तो अगर मास्ट सेल ऑलरेडी ब्रेक डाउन होता है तो मास्ट सेल स्टेबिलाईज देखा आप क्या कर लोगे, वो काम ही नहीं करेगा क्योंकि मास्ट सेल है ही नहीं, सारे ब्रेक डाउन हो चुके हैं, है ना। तो इसको हम सिर्फ प्रोफाइलेक्सिस के केस में दे सकते हैं, इनहेलेशन रूट के थ्रू, बट इसको हम एक्यूट अटैक में नहीं दे सकते। नॉट गिवन इन एक्यूट आईजीई मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज। ठीक है। सो ये इसमें आते हैं ओमेलिजुमैब, एक ये है ओमेलिजुमैब, बाइंड एंड न्यूट्रलाइज आईजीई। तो होता क्या है, ये हमारा हो गया मास्ट सेल, ये हमारा हो गया आईजीई। ठीक है, ये हमारा हो गया आईजीई। तो ये हमारा हो गया एंटीजन। तो एंटीजन आके बाइंड करता है आईजीजी, उसके बाद ही मास्ट सेल आपका रिएक्शन शो करता है। ठीक है। तो अगर हम इसके बाइंडिंग को ही रोक दें, कैसे रोकेंगे, ये आपका होगा मास्ट सेल, ये आपका हो गया आईजीई। ठीक है। तो यहाँ पे हम एक मोनोक्लोनल एंटीबॉडी लगा देंगे ताकि जो एंटीजन है ये आईजीई से बाइंड ही ना कर सके। ठीक है। तो यही ऐसे ही काम करता है ये मोनोक्लोनल एंटीबॉडी। प्रोफाइलेक्सिस में काम करते हैं गिवन सबक्यूटेनियस ओनली, नॉट फॉर एक्यूट अटैक, एक्यूट नीड्स ब्रोंकोडायलेट्स। एक्यूट अटैक में हम सिर्फ ब्रोंकोडायलेट्स ही देंगे। तो सबक्यूटेनियस हम किसको क्यों देंगे, ओरली क्यों नहीं देंगे, ऑब्वियसली एंटीबॉडी है, ओरली दे नहीं सकते। ठीक है। नेक्स्ट आते हैं इंटरल्यूकिन 5 रिसेप्टर्स। ठीक है। सो ड्रग्स आर मेपोलिजुमैब एंड रेजलिजुमैब, मेपोलिजुमैब एंड रेजलिजुमैब नॉट इफेक्टिव ओरली। तो ये हमारे हो गए इंटरल्यूकिन 5 मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज। सो नेक्स्ट हम आ जाते हैं क्लिनिकल सिंथेसिस, जीना गाइडलाइंस। ठीक है। तो जीना 2021 से पहले क्या होता है, जीना गाइडलाइन में 2021 से पहले क्या होता था, एक्यूट अटैक एंड प्रोफाइलेक्सिस दोनों में हम डिफरेंट डिफरेंट दवाई देते थे। लेकिन ग्लोबल इनिशिएटिव फॉर अस्थमा गाइडलाइंस 2021, ग्लोबल इनिशिएटिव फॉर अस्थमा गाइडलाइन 2021 में हम एक ही दवाई का कॉम्बिनेशन यूज करते हैं, इनहेलेशन फॉर्मेटेरॉल एंड लो डोज इनहेलेशन कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स। तो क्या करते हैं, दो तरह के पेशेंट आते हैं, एक होता है एक्यूट अटैक के, एक होता है प्रोफाइलेक्सिस। मतलब अगर एक पेशेंट आया आपके पास, उसको एक ही बार अटैक हुआ है, ठीक है, एक ही बार अटैक हुआ है, तो आप उसको क्या देंगे, अटैक के साथ आया है आप दे देंगे फॉर्मेटेरॉल, इनहेलेशन फॉर्मेटेरॉल एंड लो डोज इनहेलेशन कॉर्टिकोस्टेरॉइड। ठीक है। अगर वही अटैक उसको बार बार आ रहा है, वो घर चला गया लेकिन वही अटैक उसको बार बार आ रहा है, तो भी आप यही देंगे इनहेलेशन कॉर्टिकोस्टेरॉइड एंड फॉर्मेटेरॉल। ठीक है। तो एक्यूट अटैक एंड अगर वही अटैक बार बार आए जा रहा है, तो दोनों ही केस में आप उसको यही कॉम्बिनेशन देंगे। तो यही कहता है आपका जीना गाइडलाइंस। तो रेस्क्यू थेरेपी, ट्रीटमेंट ऑफ एक्यूट अस्थमा अटैक, फॉर्मेटेरॉल एक्स फास्ट, इनहेलेशन कॉर्टिकोस्टेरॉइड रिस्टोर बीटा टू सेंसिटिविटी। ठीक है। तो आप ये तो समझ सकते हैं कि इनहेलेशन कॉर्टिकोस्टेरॉइड हम क्यों दे रहे हैं, ताकि फॉर्मेटेरॉल जाके रिसेप्टर पे अच्छे से काम कर सके और स्टेरॉइड उस रिसेप्टर को अच्छे से एक्टिवेट कर सके। तो और मेंटेनेंस थेरेपी प्रोफाइलेक्सिस में भी हम आइडेंटिकल कॉम्बिनेशन कंट्रोल्स बेसलाइन इन्फ्लेमेशन एंड प्रिवेंट्स अटैक। तो प्रोफाइलेक्सिस में भी हम वही सेम चीज दे देंगे। तो ये आपका हो गया पूरा कफ एंड ब्रोंकियल अस्थमा खत्म। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और आपके कुछ डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।